अगर इस तरह लहसुन की टॉनिक बनाकर पिएंगे तो छाती में जमा बलगम, सूखी खांसी, गले में दर्द सिर्फ एक दिन में ठीक हो जाएगा। सबसे पहले हमको लेना 5 से 7 लहसुन, और लहसुन के ऊपर हम 2 चम्मच सौंफ ऐड करते हैं और फिर हम उसमें गुड़ डाल देते हैं। फिर उसको 5 से 7 मिनट तक उबलते हैं। फिर हम उसमें तेज पत्ता डालते हैं और 1 से 2 इलायची, और हम उसमें लौंग भी डाल देते हैं, और उसमें हम अदरक के 1 से 2 टुकड़े डाल देते हैं। फिर से इसको 10 मिनट तक उबाल लेते हैं। फिर छानी की सहायता से इसको छान लेते हैं। रोजाना इसका 2 चम्मच सेवन कर लीजिए। आपको डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपकी सूखी खांसी, गले में दर्द और जमा हुआ बलगम 1 से 2 बार के इस्तेमाल से ठीक हो जाएगा और आपके शरीर में एनर्जी बनी रहेगी। ऐसी हेल्थ टिप्स वीडियो देखने के लिए पेज को फॉलो कर सकते हैं।